नमस्कार। आज मैं आपको अवस्था आंवले के बारे में बताऊंगा, जो महेशी फार्मास्यूटिकल्स इंडिया लिमिटेड कंपनी का प्रोडक्ट है। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे उसको यूज करना है, किन किन बीमारियों में वो काम करेगा और उसकी मात्रा कितनी लेनी चाहिए आपको। तो आप अगर चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल कृष्णा आयुर्वेदा। देखिए, अवस्था ये 250 ग्राम और 500 ग्राम का पैक आता है। अवस्था आंवले टोटल हर्बल प्रोडक्ट है। ये महेशी फार्मास्यूटिकल्स इंडिया लिमिटेड का प्रोडक्ट है, जो गाजियाबाद बेस्ड कंपनी है। इस प्रोडक्ट में बहुत ही अच्छी खासियत है। इसमें 30 प्रकार की जड़ी बूटियों का समावेश है। अवस्था आंवले 250 ग्राम में भी मार्केट में अवेलेबल है, 500 ग्राम में अवेलेबल है। कैसी भी खांसी आ रही हो, श्वास हो, स्नोफीलिया हो, डस्ट एलर्जी हो, पोल्यूशन एलर्जी हो, वेदर चेंज एलर्जी हो या एलर्जिक ब्रोंकियल अस्थमा हो, इन सारी प्रॉब्लम का एक सलूशन है आपके लिए अवस्था। अवस्था जिन लोगों को 4 कदम चलने में दिक्कत आ रही है, श्वास की दिक्कत है, स्नोफीलिया की दिक्कत है या लगातार सुबह उठते ही छींकें आती हैं, उनके लिए रामबाण औषधि है। अवस्था में 30 प्रकार की जड़ी बूटियां हैं। इसमें बासा डाला गया है, एडेटोरा बासिका एक्ट एज ब्रोंकोडायलेटर। कंटकारी है, हल्दी है, भारंगी है, करचूर है, आंवला है, भुई आंवला है, तुलसी, पीपली, पुष्कर मूल, 10 मूल, केसर, गिलोय, बासा। तो इसमें बहुत अच्छी जड़ी बूटियों का समावेश किया गया है। इसकी डोज 1 चम्मच सुबह शाम गुनगुने पानी में लेना है आपको। इसका सेवन करने से आपको खुद एहसास हो जाएगा कि बहुत ही अच्छी चीज़ हम इसमें ले रहे हैं आपसे। तो जिन लोगों को श्वास, स्नोफीलिया या दमा की शिकायत है, उनके लिए अवस्था रामबाण औषधि है। यह केसर युक्त है। तो थैंक्स फॉर सपोर्टिंग। प्लीज़